एक चीज़ देखो, अगर आपके पास S25 अल्ट्रा है और इसमें और आपके साउंड बार में भी DSP इफेक्ट वाली चिप है, तो उसका मज़ा देखो कैसे ले सकते हो आप। सॉन्ग प्ले किया मैंने, ये वॉल्यूम है 10 पे है, ठीक है। अभी साउंड जो आ रही है वो बिना DSP इफेक्ट के है, पर इसमें ये सुनो। अब इसमें एक फीचर है, ये देखो डॉल्बी एटमॉस, इसको ऑफ करेंगे हम, ठीक है। अब इसे मैं पॉज करूँगा गाने को, फुल DSP वाला इफेक्ट आता है भाई। समझ रहे हो भाई क्या फीचर है ये? तो ये फीचर सिर्फ S25 अल्ट्रा में ही मिलता है। अगर इसका मैं डॉल्बी ऑन करूं तो काफ़ी लाउड बेस हो जाती है। इसको मैंने ऑफ़ किया, अब सुनना, DSP इफेक्ट ऑफ हो गया है, अब बेस ज़्यादा सुनने मिलेगी। ये इफेक्ट है भाई S25 अल्ट्रा का।